हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। एसके टेक्नोलॉजी मुंबई में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरे पास एक देख सकते हैं फ़िलिप्स का एक बार आया है जो होम थिएटर होता है। ये देख सकते हैं, इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा है फ्रेंड्स। ऑन तो है, एक देख सकते हैं इसमें बड़ा बॉक्स रहता है और ये वाला, और बाकी ये है, और आगे का इसका देख सकते हैं पैनल सिस्टम ये है। ऑन है, ये ऑन है, बट इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में अगर आपके पास कोई ऐसा होम थिएटर बार आता है तो आपको क्या करना है। सबसे पहले तो आपको चेक करना है इसमें वोल्टेज का। क्या होता है कि वोल्टेज हमारा आता तो है, बट कभी कभी आईसी पे जो वोल्टेज आता है, कोई रेजिस्टेंस ख़राब हो जाता है या फिर रजिस्टर फ्यूज जो होता है वो ख़राब होने की वजह से उसमें कॉइल किसी किसी में दिया रहता है, किसी किसी में रेजिस्टेंस दिया होता है। तो आप वोल्टेज चेक कर लीजिए। अगर आपका वोल्टेज आ रहा है तो इसका मतलब प्रॉब्लम अब ये आईसी में है, या तो फिर यहाँ पर देख सकते हैं एक छोटा सा सर्किट दिया हुआ है जो जहाँ पे हमारा सिस्टम सर्किट दिया हुआ है। इससे जो है कि कंट्रोल पैनल है, ये आपका डिस्प्ले पैनल है, कंट्रोल पैनल है। यहाँ पे यूएसबी कंट्रोल यहीं से है, इसका ही वायर यहाँ पर गया देख सकते हैं, और इनपुट भी यही करता है, इनपुट ये करता है, और ये है एम्पलीफायर बोर्ड। तो सबसे पहले हमें इसको चेक कर लेना कि ये तो नहीं ख़राब जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो अगर इसमें डिस्प्ले आ रहा है तो ये तो बहुत कम ही ख़राब होता है, प्रॉब्लम यहीं पर होता है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं अभी मैंने इसमें आईसी चेंज किया है। देख सकते हैं इसमें जो आईसी है 2030 आईसी है। अभी देख सकते हैं मैंने सोल्डरिंग भी नहीं किया है। अभी मैं डालने जा रहा हूँ। अब मैं चालू करके देखता हूँ, इसको डालने के बाद पता करता हूँ कि हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इसी तरह का वीडियो मैं बनाता हूँ। जो भी हमारे पास जो भी टीवी हो या फिर होम थिएटर जो भी चीज़ें आती हैं बनाने के लिए, रिपेयर के लिए, तो मैं उनका वीडियो बनाता हूँ और आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। और जो भी एकदम सही फ़ॉल्ट होता है वो मैं आप सभी को बताने की पूरी कोशिश करता हूँ। फ्रेंड्स, तो बने रहिए, पूरी वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे क्या फ़ॉल्ट निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं मैंने आईसी को सोल्डरिंग कर दिया। अब हम इस पर क्लिक करके देखते हैं कि हमारा साउंड क्लिक हो रहा है या नहीं, उसमें हमें हमिंग मिल रही है या नहीं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमें हमिंग मिलने लगा है। इसका मतलब हमारा साउंड आईसी ख़राब है। अब साउंड आईसी ख़राब होने के कुछ कारण भी होते हैं, या तो फिर आदमी कभी कभी रात भर चालू करके छोड़ देता है, भूल जाता है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक पार्ट से कभी ख़राब हो जाते हैं पुराना होने की वजह से भी। और ये देख सकते हैं ये वायर इनका कट है स्पीकर का। कभी भी ध्यान रखें, या आप कभी भी आप रिपेयर जब करें तो कस्टमर को ऐसी चीज़ें बता दें कि देख सकते हैं अगर ये आपस में वायर स्पीकर का टच होगा तो हमारा साउंड ऐसे तुरंत ख़राब हो जाएगा, यानी शॉर्ट हो जाएगा, फिर साउंड नहीं मिलेगा फ्रेंड्स। तो मैंने देख सकते हैं मैंने इसको साउंड ऐसे डाल दिया है और हमारा साउंड आने लगा है। ये साउंड एक आईसी ख़राब होने की वजह से हमारा जो दोनों ये साउंड जो हमारा ट्रबल के लिए चलता है, छोटा छोटा जो हमारा बेस नहीं बल्कि नॉर्मल साउंड के लिए होता है, ये भी आवाज़ नहीं कर रहा था, बल्कि सिर्फ इसमें हल्की से हमिंग आ रही थी, वो भी अलग टाइप का, जो कि एफएम के जैसा हल्का हल्का आवाज़ मार रहा था। अब देख सकते हैं ये भी एकदम परफेक्ट आवाज़ मार रहा, देख सकते हैं एक साथ क्लिक हो रहा है सब दोनों, यानी हमारा ये बोर्ड ओके हो गया। तो फ्रेंड्स, कभी भी आपके पास ऐसा फॉल्ट आए, होम थिएटर हो या कोई भी हो, अगर ऐसा आवाज़ मार रहा हो तो आप इन आईसीओ को चेंज कर दें, आपका फॉल्ट क्लियर हो जाएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही था। जो भी फॉल्ट था मैंने आपको बताया कि साउंड आईसी ख़राब होती तो क्या फ़ॉल्ट आता है। और देख सकते ये वाला बोर्ड है, आपके पास ऐसा बार, अगर आपके पास टावर जो भी हो, टावर स्पीकर, बार स्पीकर जो भी आए फ़िलिप्स का, आप आसानी से उसको रिपेयर कर सकते हैं। उसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं रहता है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, ध्यान देकर आप रिपेयर कर सकते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम और आता है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये आईसी कभी कभी ख़राब हो जाती है। ये तो चालू रहता है, सब कुछ रहता है, क्लिक करने के बाद भी साउंड आता है, लेकिन हमारा साउंड आउटपुट नहीं होता, हल्का हल्का साउंड आता है, एकदम हल्का हल्का। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसा कभी आता है आपके पास तो ये वाला आप आईसी चेंज कर दें। जो 8 पिन का आईसी होता है, ये ख़राब होने की वजह से हमारा जो एम्पलीफायर है वो कन्वर्ट नहीं हो पाता प्री एम्पलीफायर में। इसके वजह से हमारा साउंड पूरी तरह से नहीं आता, थोड़ा थोड़ा साउंड आता है और बहुत वीक आता है साउंड।
तो अगर कभी ऐसा प्रॉब्लम आए तो ये वाला आईसी आप चेंज कर दें, इसकी वजह से भी फॉल्ट ऐसा आता है होम थिएटर में। इस टाइप का बोर्ड होगा होम थिएटर का कोई भी तो उसमें प्रॉब्लम ये आता है। तो फ्रेंड्स बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। चलिए बाय।